हाय गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। और आज मैं आप सभी को बताऊंगा कि आप कैसे निकाल सकते हैं मलाई से घी, वो भी बिना हैंड ग्राइंडर या ग्राइंडर के, चमचे से, सिर्फ और सिर्फ चमचे से। ओके सो फ्रेंड्स, लेट्स स्टार्ट। गाइस, ये जो मलाई है ये 3 से 4 दिन पुरानी है और इसको हमने रेफ्रिजरेटर में रखा था और इसको हमने चमचा लेकर तब तक घुमाई जाना है जब तक कि इसका जो भी पानी होगा वो अलग ना हो जाए। ऐसे कौन सी हम कर गाइस, जब दूध दूध अलग हो गया, मतलब कि हमारी मलाई से, तो आपको इसको गैस पर रख देना है। ऐसे कौन सी गैस को गाइस आपको मीडियम पर रखना है और थोड़ी सी देर के लिए इसको घुमाते रहना है। तो गाइस, एज यू कैन सी, यहाँ पर हमारा जो कि बहुत ही अच्छी मात्रा में हमारा घी आ चुका है बाहर पर। और इसके बाद आपको इसको 5 मिनट के लिए लो फ्लेम पर रख देना है और उसके बाद आपको इसको कंटेनर में छान देना है।